ये बौना अपने पत्नी के साथ पार्क में घूम रहा होता है। तभी एक लड़की उसके पास से जा रही थी और उसे लड़की का पर्स वहीं पर गिर जाता है। तभी बौना पर्स उठाकर उस लड़की को दे देता है। तभी उसकी पत्नी गुस्से में अपनी पर्स को भी फेंक देती है और यह बौना अपनी पत्नी को पर्स उठाकर देता है, लेकिन उसकी पत्नी पर्स नहीं लेती। तभी समझ जाता है हमारी बीवी नाराज क्यों हो गई। तभी बौना उस लड़की से पर्स मांगकर एक पेड़ के ऊपर लटका देता है और यह लड़की पर्स को पेड़ पर से नीचे उतारती है। तभी यह बौना फिर से उस लड़की का पर्स लेकर कीचड़ में फेंक देता है। ऐसे ही करके इस लड़की को बहुत परेशान करता है। उसके बाद वह बौना अपनी पत्नी को पर्स उठाकर देता है तो वह खुशी से पर्स को ले लेती है। तो दोस्तों, इस लड़की के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब ठोक दो।